की माँ का। हट साला, तुमको तो हम बैठा के गलती कर दिए। साला हमारे ऑटो का एकदम से हेलीकॉप्टर बना के रखे हो। भाग यहाँ से। ऐसा है, या तो इसको भगा दो, नहीं तो हम जा रहे हैं। अरे तुम टेंशन मत लो, हम हॉस्पिटल पहुँच रहे हैं तुरंत। हट साला, हम नहीं जाएंगे तुम्हारे ऑटो में। और ये साला ही खांसी वाला यहाँ क्या कर रहा है? जल्दी से निकलना पड़ेगा। और अभी तो रुको। अबे साले, अरे डॉक्टर साहब, तुम मिल गए तो बहुत अच्छा हुआ। हम आपके हॉस्पिटल ही आ रहे थे। अरे मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ, तू मेरा पीछा छोड़ दे। अरे नहीं डॉक्टर साहब, ऐसा मत करिए, आप ही तो एक सहारा हैं। अबे हम कोई सहारा वारा नहीं है, हमको जाने दो। अरे नहीं डॉक्टर साहब, प्लीज हमको ले चलिए हॉस्पिटल। साले तू प्लीज प्लीज डॉक्टर साहब प्लीज। अच्छा ठीक है बे, चलो। बड़े खतरनाक लोग हैं। सारी बात अरे बप्पा कहा तू इतना खासा था, एकदम से धाए धाए आए हुए उड़ा था। अरे सारे तो जानते थे हमारा तबियत खराब है तो खांसी ना आई रे। और एक काम कर, हमरे बहुत तेज झाड़ा लाग है, तनी ले चल, हमें झाड़ा फिराला तो। अच्छा आओ, चलो चलो चलो। अरे वह कहाँ चला गए हो यार, उतर। ये वह कहाँ चला गए हो यार, निकलो। तू तो धाए धाए उड़ाता हो। चलो चलो, झाड़ा फिरा के लेके आई। चलो चलो जल्दी, तुम्हें कराई ली, ओकरे बाद हमें कामे जाए खाए। अरे ये तू कहाँ गिर जा रही, हम तो सीधा सीधा चला करो। बड़ी खांसी आओ। चलो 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 चलो। अरे बहुत धाए धाए उड़ा था यहाँ। हाँ, बड़ा कष्ट लाग है। चलो चलो चलो, यहीं बस बैठा दे। यहीं, हाँ हाँ यहीं उतर चलो। बैठा दे। अरे अब तो ना खास होने कहूँ उड़ी जाबो। बैठ जा। छोड़ दे छोड़ दे। हाँ बैठो यहीं। अरे यार, ये तो वहीं पहुंच गए, पता नहीं कैसा है। अरे अब कैसे जाइए आना है। रुका रहे वहीं, खासे हो ना एको बार ना, अब खासे हो। अरे अभी होश उड़ गए। ओहो, वह कब गए हो? अरे अब कहाँ गए बाबू? अरे वह है यार। अरे रुको रुको। अरे मर ना जाए बाबा। आगे बाहर चलो, बाहर चलो, बाहर चलो।